पाप तजाया बन राम
बलराम जी हो हर पहल लीला हर पहल लीला परवृत्ति कर्म दृढ़ा परवृत्ति कर्म दृढ़ा राम जियो हर पहल लीला धर्म दृढ़ा हर नाम दियावा धर्म
आरंभ काज रचाया, आरंभ काज रचाया, हर पल लीला, हर पल लीला, अनुवृत्ति कर्म दृढ़ा, हर पलड़ी ला पर वृत्ति कर्म दृढ़ाया, पर वृत्ति कर्म दृढ़ाया, सो किछ कर, सो किछ कर जित मैल न लागे, पर वृत्ति कर्म दृढ़ाया, सो किछ कर जित मैल ना लागे, हर कीर्तन में ए मन जागे, सो किछ कर जिन्नी कमी ना है गुण, जिन्नी कमी ना है गुण ते कमड़े विसार, ऐसा कम मूले ना कीचे, ऐसा कम मूले ना कीचे, जित अंत पछोताइए, सो किछ कर जित मैल ना लागे, हर पलड़ी ला पर वृत्ति कर्म दृढ़ाया, आनंद कारज दा असल रूप आरंभ होया, गुरु चौथे पातशाह जी ने इस एक शब्द दे चार पद वरते, मन नूं जीवन दे सफर लई चार पिड़ा निश्चित कर दिते। पिड़ा वाइज सफर करना आसान हो जाता है। एक पिड़ा ते रुक के अगले पिड़ा प्रति वाकफियत लेके ताजा दम हो अगला सफर शुरू करना, ते अगले पिड़ा ते फिर रुक जाना ते सोचना पिछला सफर कैसा रहा है, उन्दियां की प्राप्तियां ने, अगले सफर लई फिर पूछ लेना, ते पूछ के उस दसे हुए साधन जुगत नाल अगला सफर शुरू करना, इउं हन ए चार पिड़ा जीवन दे चार पिड़ा। जिवें मनुख चलदा है ना किसे सफर लई, ते पिड़ा करदा है
ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੁਰਤ ਵੀ ਅਵਸਥਾ ਵੀ ਚੱਲਦੀ ਹੈ। ਅਵਸਥਾ ਗੁਰੂ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਵਿੱਚ ਚੱਲਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਵੀ ਪੜਾ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਸਫ਼ਰ ਤੈਅ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਆ ਪਰਕਰਮਾ ਕੀ ਨੇ, ਲਾਵਾਂ ਕੀ ਨੇ, ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਅਰਜ਼ ਕਰਦਿਆਂ, ਸਿੱਖ ਮਰਿਆਦਾ ਅਨੁਸਾਰ, ਗੁਰੂ ਮਰਿਆਦਾ ਅਨੁਸਾਰ ਆਨੰਦ ਕਾਰਜ ਦੀ ਰਸਮ ਵਿੱਚ ਚਾਰ ਪਰਿਕਰਮਾ ਨੇ। ਗੁਰੂ ਨੇ ਚਾਰ ਅਵਸਥਾ ਮੰਨੀਆਂ ਨੇ ਅਤੇ ਚੌਥੀ ਅਵਸਥਾ ਨੂੰ ਪਰਮ ਪਦ ਦੀ ਅਵਸਥਾ ਮੰਨਿਆ ਹੈ, ਮੰਜ਼ਲ ਮੰਨਿਆ ਹੈ। ਸਤਿਗੁਰ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਵੈਸੇ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਰਜਗੁਣ ਤਮ ਗੁਣ ਸਤਗੁਣ ਕਹੀਏ, ਇਹ ਤੇਰੀ ਸਭ ਮਾਇਆ, ਚੌਥੇ ਪਦ ਕੋ ਜੋ ਨਰ ਚੀਨੇ ਤਿਨੀ ਪਰਮ ਪਦ ਪਾਇਆ। ਅੰਤਰ ਸੁਣੰਗ ਬਾਹਰ ਸੁਣੰਗ ਤਿਰ ਭਵਨ ਸੁਣੰਗ ਸੁਣੰਗ, ਚੌਥੇ ਸੁਣੇ ਜੋ ਨਰ ਧਿਆਵੇ ਤਨ ਕੋ ਪਾਪ ਨ ਪੁੰਨੰਗ। ਅਤੇ ਜਿੱਥੇ ਪਾਪ ਪੁੰਨ ਖਤਮ ਹੁੰਦਾ ਉਸ ਅਵਸਥਾ ਨੂੰ ਸਹਿਜ ਅਵਸਥਾ ਆਖਦੇ ਨੇ। ਤੇ ਸਹਿਜ ਅਵਸਥਾ ਪਰਮ ਪਦ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਹੈ। ਇਸ ਲਈ ਗੁਰੂ ਨੇ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਕੇ ਚਾਰ ਲਾਵਾਂ ਦਾ ਕਨਸੈਪਟ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦੁਹਰਾ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਜਿਵੇਂ ਹਿੰਦੂ ਮਤ ਦੀ ਮਰਿਆਦਾ ਮੁਤਾਬਕ ਸੱਤ ਲਾਵਾਂ ਨੇ, ਸੱਤ ਫੇਰੇ ਨੇ, ਉਹ ਸੱਤ ਦੇ ਛੇ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਸੱਤ ਦੇ ਅੱਠ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵਿਵਾਹ ਕਾਰਜ ਜਿਹੜਾ ਜੀਵਨ ਦਾ ਇੱਕ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹਿੱਸਾ ਹੈ, ਉਹ ਸੱਤ ਦੇ ਛੇ ਕੀਤਿਆਂ ਵੀ ਪੂਰਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਅਧੂਰਾ ਰਹਿ ਜਾਂਦਾ, ਅਤੇ ਅੱਠ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਸੱਤਾਂ ਦੀ ਮਰਿਆਦਾ ਹੈ। ਪਰ ਇਹ ਖਿਆਲ ਕਰਿਓ, ਸਿੱਖ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਗੁਰਮਤ ਮਨਸ਼ਾਦ ਮਰਿਆਦਾ ਅਨੁਸਾਰ ਚਾਰ ਪਰਿਕਰਮਾ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਇਹ ਚਾਰ ਦੀਆਂ ਪੰਜ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਉਹ ਸੱਤ ਦੀਆਂ ਛੇ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਇਹ ਚਾਰ ਦੀਆਂ ਪੰਜ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਇਸ ਲਈ ਕੋਈ ਮੇਲ ਨਹੀਂ। ਆ ਗੱਲ ਦੁਹਰਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਗੁਰੂ ਨੇ ਚਾਰ ਲਾਵਾਂ ਦਾ ਕਨਸੈਪਟ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਚਾਰ ਅਵਸਥਾ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਦਿੱਤਾ। ਪਰਿਕਰਮਾ ਦਾ ਕਨਸੈਪਟ ਕੀ ਹੈ? ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਗੁਰਮਤ ਨੂੰ ਦਰਮਿਆਨ ਵਿੱਚ ਰੱਖਣਾ ਤੇ ਇਹਦੇ ਦੁਆਲੇ ਪਰਿਕਰਮਾ ਕਰਨੀਆਂ, ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਪ੍ਰਤੀਕ ਨੇ, ਸੰਕੇਤ ਨੇ ਕਿ ਹੇ ਮੇਰੇ ਸਤਿਗੁਰੂ, ਤੇਰੀ ਮੱਤ, ਤੇਰੇ ਫੈਸਲੇ, ਤੇਰੀ ਅਗਵਾਈ, ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਜੀਵਨ ਦਾ ਕੇਂਦਰ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਜੀਵਨ ਦੇ ਸਫ਼ਰ ਦਾ, ਮੇਰੀ ਮੰਜ਼ਿਲ ਲਈ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਜੀਵਨ ਦਾ ਕੇਂਦਰ ਹੈ। ਇਸ ਲਈ ਜਿੰਨੇ ਸਫ਼ਰ ਅੰਦਰ ਮੈਂ ਕਦਮ ਉਠਾਵਾਂਗਾ ਉਹ ਤੇਰੇ ਦੁਆਲੇ, ਬਸ ਇਹ ਇੱਕ ਸੰਕੇਤ ਹੈ ਪਰਿਕਰਮਾ ਦਾ। ਤੇ ਸੱਜੇ ਪਾਸੋਂ ਪਰਿਕਰਮਾ ਕਰਨ ਦਾ, ਖੱਬੇ ਪਾਸੋਂ ਪਰਿਕਰਮਾ ਕਰਨ ਦਾ ਮਰਿਆਦਾ ਰਿਵਾਜ਼ ਕਿਉਂ ਪੰਥਕ ਤੌਰ 'ਤੇ ਬਣਿਆ? ਕਿਉਂਕਿ ਸੱਜਾ ਹੱਥ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨੂੰ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਮੰਨਦੇ ਨੇ, ਆਪਾਂ ਆਪ ਤੋਂ ਬਜ਼ੁਰਗ ਨੂੰ, ਵੱਡੇ ਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸੱਜੇ ਪਾਸੇ ਬਿਠਾਉਣੇ ਆ। ਖੱਬੇ ਪਾਸਿਓਂ ਪਰਿਕਰਮਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਸੰਪੂਰਨ ਪਰਿਕਰਮਾ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਗੁਰੂ ਸੱਜੇ ਪਾਸੇ ਰਹਿੰਦਾ, ਇੱਕ ਸਤਿਕਾਰ ਦਾ ਪ੍ਰਤੀਕ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਸੱਜੇ ਪਾਸੇ ਰਹਿੰਦਾ। ਤੇ ਪਰਿਕਰਮਾ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀਆਂ ਪ੍ਰਤੀਕ ਨੇ ਕਿ ਤੇਰਾ ਹੁਕਮ ਮੇਰੇ ਜੀਵਨ ਦੇ ਸਫ਼ਰ ਦਾ ਕੇਂਦਰ ਹੈ, ਤੂੰ ਮੇਰੇ
ਤੇਰਾ ਹਾਲਤ ਤੇ ਪਲਤ ਦੋਨੋਂ ਸਵਾਰਨ ਨੇ। ਕੱਲ ਵੀ ਰਵਜ਼ ਆਏ ਸਨ ਸਤਿਗੁਰ ਸਿੱਖ ਕਾ ਹਾਲਤ ਪਲਤ ਸਵਾਰੇ। ਇਸ ਲਈ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਦੀ ਸਿੱਖਿਆ ਦੁਆਰਾ ਮੇਰੇ ਹਾਲਤ ਦੇ ਜੀਵਨ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਵੀ ਦੱਸ ਤੇ ਪਲਤ ਦੇ ਜੀਵਨ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਵੀ ਦੱਸ, ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਦੁਆਲੇ ਕਦਮ ਉਠਾਵਾਂਗਾ। ਹੁਣ ਪਹਿਲਾ ਪੜਾ ਹੈ, ਪਹਿਲਾ ਪੜਾ ਹੈ ਸਤਿਗੁਰੂ ਮੈਂ ਜੀਵਨ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਲੱਗਾ, ਅਵਸਥਾ ਵੀ ਸਫ਼ਰ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਲੱਗੀ ਹੈ ਮਾਲਕ ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲਾਪ ਲਈ, ਪ੍ਰੀਤਮ ਨਾਲ ਮਿਲਾਪ ਲਈ, ਤਾਂ ਕਿ ਵਿਆਹੀ ਜਾਏ, ਸੰਬੰਧ ਕਾਇਮ ਹੋ ਜਾਏ, ਰਿਸ਼ਤਾ ਪੱਕਾ ਹੋ ਜਾਏ, ਅਭੇਦ ਹੋ ਜਾਏ। ਅਗਵਾਈ ਕਰੋ। ਗੁਰੂ ਆਖਣਗੇ ਲੈ ਪਹਿਲੀ ਲਾਮ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦ੍ਰਿੜ ਕਰ, ਹਰ ਪਹਿਲੜੀ ਲਾਮ ਹਰ ਪਹਿਲੜੀ ਲਾਮ ਪਰ ਵਿਰਤੀ ਕਰਮ ਦ੍ਰਿੜਾਇਆ ਬਲਰਾਮ ਜੀਆ। ਇਹ ਖਿਆਲ ਕਰੀ, ਦੁਨੀਆਂ ਦੀ ਕੋਈ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਕਰਮ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਨਹੀਂ। ਕਰਮ ਜੀਵਨ ਦਾ ਕੇਂਦਰ ਹੈ, ਮਨੁੱਖ ਨੇ ਜੋ ਕੁਝ ਵੀ ਬਣਨਾ ਹੈ ਉਹ ਕਰਮ ਤੋਂ ਬਣਨਾ ਹੈ। ਇਸ ਨੂੰ ਕਰਮ ਧਰਤੀ ਆਖਦੇ ਨੇ। ਬਲਕਿ ਮੈਂ ਹੈਰਾਨ ਹੋਇਆ ਤੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਰੱਬ ਨੇ ਜਨਮ ਤੇ ਮਰਨ ਸੁਤੰਤਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਜਨਮ ਕਰਕੇ ਮਨੁੱਖ ਸੁਤੰਤਰ ਨਹੀਂ, ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਵਰਤ ਸਕਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਇਸ ਦੇ ਘਰ ਜਨਮ ਲੈਣਾ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਘਰ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ, ਇਸ ਰੁੱਤੇ ਜਨਮ ਲੈਣਾ ਹੈ, ਇਸ ਰੁੱਤੇ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ, ਇਸ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਜਨਮ ਲੈਣਾ ਹੈ, ਇਸ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ, ਇਹਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦੀ, ਇਹ ਸੁਤੰਤਰ ਨਹੀਂ ਪਤੰਤਰ ਹੈ। ਇਸ ਲਈ ਆਖ ਦਿੱਤਾ ਜੰਮਣ ਮਰਨਾ ਹੁਕਮ ਹੈ। ਪਰ ਮੈਂ ਕਰਜ਼ ਕਰਾਂ ਕਿ ਕਰਮ ਕਰਕੇ ਮਨੁੱਖ ਸੁਤੰਤਰ ਹੈ, ਜਨਮ ਕਰਕੇ ਸੁਤੰਤਰ ਨਹੀਂ, ਕਰਮ ਕਰਕੇ ਸੁਤੰਤਰ ਹੈ। ਇਸ ਲਈ ਇਹਨੂੰ ਕੋਈ ਸਜ਼ਾ ਜਨਮ ਦੀ ਨਹੀਂ, ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਕੋਈ ਪ੍ਰਭਾਵ ਜਨਮ ਦਾ ਨਹੀਂ। ਐਸਾ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਨੀਚ ਜਾਤ ਹਰ ਜਪਤੇ ਆ ਉੱਤਮ ਪਦਵੀ ਪਾਏ, ਜਨਮ ਕਰਕੇ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਕੋਈ ਪ੍ਰਭਾਵ ਨਹੀਂ। ਇਹਦੇ ਜੀਵਨ ਅੰਦਰ ਜੋ ਵੀ ਚੇਂਜ ਆਉਣੀ, ਜੋ ਕੁਝ ਵੀ ਬਦਲਣਾ ਹੈ ਉਹ ਕਰਮ ਕਰਕੇ ਬਦਲਣਾ। ਜਨਮ ਲੈਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਰਮ ਕਰਕੇ ਮਹਾਨ ਭਗਤ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਕਰਮ ਕਰਕੇ ਡਾਕੂ ਚੋਰ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਕਰਮ ਕਰਕੇ ਹੀ ਦੁਹਾਗਣ ਬਣਨਾ, ਕਰਮ ਕਰਕੇ ਹੀ ਸੁਹਾਗਣ ਬਣਨਾ। ਇੱਥੇ ਬਸ ਨਹੀਂ, ਗੁਰੂ ਨੇ ਇਸ ਲਈ ਆਖ ਦਿੱਤਾ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਕਰਮ ਹੀ ਇੱਕ ਐਸਾ ਸਾਧਨ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਤੂੰ ਰੱਬ ਦੇ ਨੇੜੇ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਰੱਬ ਤੋਂ ਦੂਰ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਕਰਮੀ ਆਪੋ ਆਪਣੀ ਕਰਮੀ ਆਪੋ ਆਪਣੀ ਕੇ ਨੇੜੇ ਕੇ ਦੂਰ ਕਰਮੀ ਆਪੋ ਆਪਣੀ। ਕਰਮ ਹਰ ਕਿਸੇ ਦੇ ਆਪਣੇ ਨੇ, ਜੈਸਾ ਬੀਜੇ ਸੋ ਲੁਣੇ ਕਰਮਾ ਸੰਧਣਾ ਖੇਤ। ਹੁਣ ਜੋ ਕੁਛ ਵੀ ਤੂੰ ਬਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਪਹੁੰਚਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਤੈਨੂੰ ਕਰਮ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ। ਬਿਨਾਂ ਕਰਮ ਤੋਂ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਬਿਨਾਂ ਕਰਮਾਂ ਤੋਂ ਤੂੰ ਪਦਾਰਥ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਤੈਨੂੰ ਕੁਝ ਕਰਮ ਘਾਲਣਾ ਕਰਨੀ ਪਏਗੀ। ਤੂੰ ਕੀ ਕੁਛ ਕਰਨੇ ਹੈ? ਜਿਹੜੇ ਬਿਨਾਂ ਕਰਮ ਘਾਲਣਾ ਤੋਂ ਸੋਚਦੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਹ ਦੌਲਤ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ, ਉਹਨੂੰ ਗੁਰੂ ਨੇ ਇਸੇ ਲਈ ਆਖ ਦਿੱਤਾ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਐ ਰਖਵਾਦ ਨਾ ਕੀ ਜੈ ਰੇ ਮਨ,
सुकिरत कर कर लीजे, तू भी कुछ कर। एक गुआंढी नू अमीर वेख के ईरखा करन नाल ते कुछ नहीं बन जाना। तू भी उद्यम करेंदे आ जीव, तू कमावंदे आ सुख, कुछ कुछ कर। बिना कर्म दे पदार्थ दी प्राप्ति नहीं, कुछ करना पड़ेगा। पर गुरु कहन लगे बिना कर्म दे परमार्थ दी प्राप्ति भी नहीं, उत्थे भी कुछ करना पड़ेगा। लो इथों एक पहला पहलड़ी लाभ दा क्वेश्चन खड़ा हो गया, शुरू हो गया कदम। गुरु कहन लगे मैं तैनू प्रवृत्ति कर्म नाल आरंभ करना चाहना तेरा सफर, तैनू पता होवे कुछ करना पैना है, कुछ करना पैना है। हुण फर्क सिर्फ इन्ना है कि की करना है ते की नहीं करना, यह कित्थों समझ आवे। क्योंकि कर्म ते करन नाल नेड़े भी हो सकता है, कर्म ते करन नाल दूर भी हो सकता है। एक कर्म वह भी है जिन्हों विकर्म आखते हैं, दुकर्म आखते हैं। एक कर्म वह भी है जिन्हों सुकर्म आखते हैं, शुभ कर्म आखते हैं। कर्म तो दोहां नाल जुड़ता है, प्रवृत्ति कर्म है, कर्म की निर्वृत्ति नहीं की जा सकती। ईवन जे ज्ञान भी हासिल करना है तो कर्म की फिर भी लोड़ है। कह लगे ज्ञान कारण ज्ञान कारण कर्म अभ्यास, ज्ञान वास्ते भी कर्म का अभ्यास। कह लगे मैं तैनू प्रवृत्ति नाल प्रवृत्ति कर्म नाल जोड़ के तोरना चाहना, तैनू पता होवे कर्म तो जीवन दे सफलता दे जीवन दे शुरुआत होंदी है, इंदे तो बिना हो नहीं सकती। इसलिए कर्म ना त्यागी। सिर्फ फर्क काम की करी कि इस कर्म नू धर्म नाल जोड़ ले, वो धर्म तैनू गुरु दृढ़ाएगा। अगली गल समझ वाली सी, बहुत देर हुई। एक बार एक एग्जाम्पल दिती सी कि आप महल बनाने, आखिर कर्म के धर्म का संबंध की है। धर्म नाम है केवल कर्म नू एक सेध देने का, एक तरतीब देने का। बेतरतीबा जिहड़ा कर्म है उन्नू विकर्म आख देंदे ने, ते तरकीब नाल जुड़िया होया कर्म जिहड़ा है उन्नू सुकर्म आख देंदे। मैं अर्ज की आप महल बनाने, सीमेंट की लोड़ होंगी है, रेते की लोड़ होंगी है, इट्टां की लोड़ होंगी है, मिस्त्री बुला लईदा लै बई साडा घर बना दे। सारिया चीज़ा उन्हें मुहैया करी दी ने। तो मैं एग्जाम्पल दी सी, ख्याल करो दो चीज़ा वो अपने नाल लैके आंदा है, वो तुसी नहीं देंदे क्योंकि उन्हें महल बनाने। दो चीजा उन्दियां अपनिया ने, वो नाल ले आउंदा है। ते उन्हां दो चीजा नूं असीं आखने आ सूत ते साल। कदे किसे कारीगर को वेखियो, राजमिस्त्री को, वो दो चीजा नाल ले आउंदा है, सूत ते साल। सूत ते साल कोई तुहाडे मकान की इमारत दे किसे हिस्से विच फिट नहीं करता, उनका गुण फिट करता। वो जदों भी कोई रदा लाउंदा है ना, पहला सूत बन लैंदा। सूत क्यों बनता है? ताकि इट्टां बेतरतीबियां ना होन, कोई दो इंच इधर निकल जाए, कोई दो इंच इधर निकल जाए, कोई तरतीब ही ना होवे, मकान डिग पाएगा, खूबसूरती भी खत्म हो जाए। जदों भी रदा लाना शुरू कर दे उदों हर रदे दे नाल एक सूत बन लैंदा, ते उस सूत दी जुगत विच उहदे घेरे विच
ਉਹਦੀ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਤਰਤੀਬ ਵਿੱਚ ਉਹਦੇ ਘੇਰੇ ਨੂੰ ਤੋੜ ਕੇ ਜਿਹੜੀ ਇੱਟ ਜ਼ਰਾ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੇ ਉਹਨੂੰ ਠੋਕ ਕਰਕੇ ਮੁੜ ਬਰਾਬਰ ਕਰਦਾ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਦੋ ਚਾਰ ਛੇ ਇੱਟਾਂ ਦੇ ਰਦੇ ਲਾ ਲੈਂਦਾ ਨਾ, ਫਿਰ ਸੂਤ ਲਾ ਕੇ ਵੇਖਦਾ ਦੀਵਾਰ ਕਿਤੋਂ ਟੇਢੀ ਤੇ ਨਹੀਂ, ਜੁਗਤੀ ਕੰਪਲੀਟ ਹੈ। ਇਹਦੇ ਦੋ ਚਾਰ ਦਸ ਦਿਨ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਗਲਤ ਤੇ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਸੂਤ ਲਾ ਕੇ ਬੈਠਾ। ਹੁਣ ਦੇਖਿਓ ਸੂਤ ਤੇ ਸਾਲ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਸੀ, ਵਾਪਸ ਲੈ ਗਿਆ, ਵਾਪਸ ਲੈ ਗਿਆ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਹੀ। ਸੂਤ ਤੇ ਸਾਲ ਮੁੱਕੇ ਨਹੀਂ, ਉਹਨੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨੇ ਘਰ ਬਣਾਏ ਨੇ, ਪਰ ਹਰ ਘਰ ਬਣਾਉਣ ਵਿੱਚ ਉਸ ਸੂਤ ਤੇ ਸਾਲ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਗੁਣ ਹੈ ਨਾ ਤਰਤੀਬ ਦੇਣ ਦਾ, ਉਹ ਰਹਿ ਗਿਆ। ਜੇ ਕਿਸੇ ਤੁਹਾਡੇ ਮਹੱਲ ਨੂੰ ਖੂਬਸੂਰਤ ਆਖਿਆ ਤੇ ਮਜ਼ਬੂਤ ਆਖਿਆ ਨਾ, ਮਤ ਸਮਝਿਓ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕ੍ਰਿਸ਼ਮਾ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਇੱਟਾਂ ਦਾ ਹੈ ਜਾਂ ਸੀਮਿੰਟ ਦਾ ਹੈ। ਖਿਆਲ ਕਰਿਓ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕ੍ਰਿਸ਼ਮਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਲਿਆਂਦੀ ਹੋਈ ਇੱਕ ਸਾਲ ਤੇ ਸੂਤ ਦਾ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਜਿਹਦਾ ਗੁਣ ਉਹ ਇੱਕ ਇੱਕ ਇੱਟ ਵਿੱਚ ਛੱਡ ਗਿਆ ਹੈ। ਅਤੇ ਜੇ ਕਦੀ ਉਹ ਨਾਲ ਨਾ ਲਿਆਉਂਦਾ, ਲਿਆਂਦਾ ਹੋਇਆ ਸੀਮਿੰਟ ਰੇਤਾ ਅਤੇ ਇੱਟਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਬਿਰਥ ਚਲੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ। ਕੀਤੀ ਸੀ ਬਸ ਆਹ ਗੱਲ ਸਮਝਣੀ ਹੈ, ਕਰਮ ਤੇ ਧਰਮ ਵਿੱਚ ਸੰਬੰਧ ਕੀ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਪ੍ਰਵਿਰਤੀ ਕਰਮ ਵਿੱਚੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨਾ ਜੀਵਨ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਰਮ ਦੀ ਹਰ ਮੋੜ ਤੇ ਲੋੜ ਹੈ। ਬੋਲਣਾ ਕਰਮ ਹੈ, ਚੱਲਣਾ ਕਰਮ ਹੈ, ਸੁਣਨਾ ਕਰਮ ਹੈ, ਇੰਦਰੇ ਨੇ ਕਰਮ ਇੰਦਰੇ ਨੇ ਦੇਖਣਾ ਹੈ ਕਰਮ ਹੈ। ਪਰ ਇਹ ਖਿਆਲ ਕਰਿਓ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇੱਕ ਐਸਾ ਰਾਜ ਮਿਸਤਰੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕਰਮਾਂ ਦੀਆਂ ਇੱਟਾਂ ਨੂੰ ਬੜੇ ਖੂਬਸੂਰਤ ਢੰਗ ਨਾਲ ਇੱਕ ਸੂਤ ਸਾਲ ਦੇ ਕੇ ਤਰਤੀਬ ਪਿਆ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਧਰਮ ਹੈ। ਉਹ ਆਖਦਾ ਭਲਿਆ ਇਹ ਨੇਤਰੋ ਮੇਰੇ ਹੋ, ਹਰ ਤੂੰ ਮੈਂ ਜੋ ਧਰੀ, ਹਰ ਬਿਨਾਂ ਵਰ ਨਾ ਦੇਖੋ ਕੋਈ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਖਿਆਲ ਕਰਿਓ ਮਿਥਿਆ ਨੇਤਰ ਪੇਖਤ ਪਰਤਰਿਆ ਰੂਪਾਦ, ਹੇ ਰਸਨਾ ਤੂੰ ਅਣਰਸ ਰਾਚ ਰਹੀ, ਤੇਰੀ ਪਿਆਸ ਨਾ ਜਾਏ। ਹੇ ਸਰਵਨੋ ਮੇਰੇ ਹੋ, ਸਾਚੇ ਸੁਣਨੇ ਨੂੰ ਪਠਾਏ, ਠੋਕਰ ਪਿਆ ਮਾਰਦਾ ਕਿਤੇ ਐਸਾ ਨਾ ਹੋਵੇ ਲਾਈਨ ਛੱਡ ਜਾਏ, ਮਤ ਬੇਤਰਤੀਬਾ ਕਰਮ ਹੋ ਜਾਏ, ਮਤ ਬੇਤਰਤੀਬੀ ਇੱਟ ਹੋ ਜਾਏ। ਤੇਰੇ ਜੀਵਨ ਦਾ ਹਰ ਕਰਮ ਇੱਕ ਇੱਟ ਹੈ, ਇੱਕ ਸਫ਼ਰ ਦਾ ਇੱਕ ਕਦਮ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਇੱਕ ਇੱਟ ਹੈ, ਪਰ ਹਰ ਇੱਕ ਇੱਟ ਨੂੰ ਧਰਮ ਦੇ ਸੂਤ ਅਤੇ ਸਾਲ ਦੇ ਨਿਯਮ ਵਿੱਚ ਰੱਖਣਾ, ਬਸ ਉਹ ਇੱਟ ਖੂਬਸੂਰਤ ਹੋ ਜਾਣਾ, ਉਸ ਇੱਟ ਨੇ ਮਹੱਲ ਬਣ ਜਾਣਾ, ਉਸ ਇੱਟ ਨੇ ਘਰ ਬਣ ਜਾਣਾ, ਉਸ ਇੱਟ ਨੇ ਤੈਨੂੰ ਗਰਮੀ ਸਰਦੀ ਤੋਂ ਬਚਾਉਣ ਲਈ ਇੱਕ ਛੱਤ ਬਣ ਜਾਣਾ। ਪਰ ਬਣਨੀ ਤਾਂ ਹੈ, ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਰੀ ਜੇ ਉਸ ਆਏ ਹੋਏ ਰਾਜ ਮਿਸਤਰੀ ਦੇ ਸਾਲ ਤੇ ਸੂਤ ਦੇ ਨਿਯਮ ਨੂੰ ਪਛਾਣ ਲਏਗਾ। ਗੁਰੂ ਤੇਰੇ ਜੀਵਨ ਦੇ ਹਰ ਕਰਮ ਨੂੰ ਅਗਵਾਈ ਪਿਆ ਕਰਦਾ, ਸਰਵਣਾਂ ਨੂੰ ਪਿਆ ਸਮਝਾਉਂਦਾ, ਅੱਖਾਂ ਨੂੰ ਪਿਆ ਸਮਝਾਉਂਦਾ, ਪੈਰਾਂ ਨੂੰ ਚੱਲਣ ਲੱਗਿਆਂ ਪਿਆ ਸਮਝਾਉਂਦਾ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਨਹੀਂ ਮਿਲੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੋਲਣਾ, ਚੱਲਣਾ, ਫਿਰਨਾ, ਤੁਰਨਾ, ਖਾਣਾ, ਪਹਿਨਣਾ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਰਿਓ ਪਰਮਾਰਥ ਦੀ ਦੁਨੀਆਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਹਦੀ ਲੋੜ ਹੈ ਅਤੇ ਪਰਿਵਾਰਕ ਦੁਨੀਆਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਹਦੀ ਲੋੜ ਹੈ। ਜਿਸ ਬੱਚੀ ਨੂੰ ਪਰਿਵਾਰ ਵਿੱਚ ਬੋਲਣਾ ਹੀ ਨਾ ਆਉਂਦਾ ਹੋਵੇ ਕਿਵੇਂ ਬੈਠਣਾ ਹੈ, ਜਿਸ ਬੱਚੀ ਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਆਪਣੇ ਵੱਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨਾਲ ਕਿਵੇਂ ਬੋਲਣਾ ਹੈ, ਘਰ ਚਾਰ ਵੀਰ ਆਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕਿਵੇਂ ਬਿਹੇਵ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਕਰਮ ਹੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਗੁਰੂ ਨੇ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆਖ ਦਿੱਤਾ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਪਰਮਾਰਥ ਦੀ ਦੁਨੀਆਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇੱਕ ਖਿਆਲ ਕਰੀ, ਉੱਥੇ ਵੀ ਲੋੜ ਹੈ। ਬਾਬਾ ਬੋਲਣਾ ਕਿਆ ਕਹੀ ਹੈ, ਬਾਬਾ ਬੋਲਣਾ ਕਿਆ ਕਹੀਏ,
जैसे राम नाम राव रही है। संतन शो बोले उपकारी, मूर्ख शो बोले चकमारी। बाबा बोलना क्या कही है, सीखना पाएगा। कर्म तेरे को है, जुगत कोई नहीं। इट्टा तेरे को है ना, पर साल ते सूत तेरे को कोई नहीं। गुरु कहते ने जे तू इट्टा छड़ दे ता ए तेरी गलती होएगी, बिना इट्टा तो महल नहीं बनना। सिर्फ इंदे नाल साल ते सूत वाला एक राज मिस्त्री जोड़ ले बस। कर्म त्यागी ना, मैं तेन प्रवृत्ति कर्म सिखाना चाहना। कर्म छड़ देवेगा ज्ञान भी नहीं मिलना। कर्म छड़ देवेगा गुरु तो रब तो, जे तू दूर नहीं जाना ते नेड़े आने लई भी कर्म चाहिए। इसलिए कर्म त्यागी ना पहला जीवन का मार्ग है, पहला पड़ा है जेड़ा प्रवृत्ति कर्म तो शुरू होता है। जो कुछ असं कर रहे हैं सारा कर्म के घेरे में आ रहा है। पर गुरु कहते हैं जिन्ना कोल कर्म है इट्टा है न, गुरु का गुरमत का साल सूत कोई नहीं सी, वो भी परमार्थ दे दुनिया में कर्म करते रहे। ऐसी गल नहीं कि वह परमार्थी नहीं सन, चाहते सन, पर गुरु ने एक गल आखनी पी, कह लगे जति सदावे, जति सदावे जुगत ना जाने। तरतीब कोई नहीं, अन्न ना खाया साध गवाया, बहुत दुख पाया दूजा बहाया। बस्तर ना पैरे एन सकैरे, मोन बिगुता क्यों जागे गुर बिन सूता। पगो पिताना अपना किया कमाना, अलमल खाई सिर शाई पाए, मूर्ख अंधे पत गवाई, बिन नावे किछ थाए न पाई। रहे बेबाणी मणी मसाणी, अंध न जाने फिर पछतानी। सतगुर भेटे सो सुख पाए। कर्म कर रहे ने पर जुगत कोई नहीं, इट्टा है ना पर साल ते सूत कोई नहीं। गुरु ख्याल देंदे ने, कहंदे ने तेनू कर्म तो मुंह मोड़ना नहीं पैना। मैं चाहना तेरे कोल घालना दी शक्ति होवे, तू कुछ कर सके। सिर्फ हर कर्म दृढ़न लई प्रवृत्ति कर्म विच शामिल होने लई गुरु कोलों पुछ ले बस। आहर ते है, जिहड़ा मनुख संसार ते आया उन्हें कोई आहर करना है। ते एक ख्याल करियो, आहर दा मतलब यह नहीं कि केवल दुकानदारी नूं आहर कहंदे ने। आर दा मतलब यही नहीं कि किसी मुलाजमत नूं आर कहंदे ने जां किसी किरसाणी नूं आर कहंदे ने। गुरु ने तो बाणी विच इस वा इत्थों तक आख दिता, कहन लगे मन में चितवो चितवनी, उद्यम करो उठ नीत, हर कीर्तन का आहर ओ हर देहो नानक के बीत। ये भी आर है ते प्रवृत्ति कर्म च भी आउंदा। सिर्फ ए आर ओ है, ए प्रवृत्ति कर्म ओ है जिन्ने नाल धर्म भी दिड़ लिया। धर्म का अर्थ है केवल कर्म नूं तरतीब देना। बिना तरतीब दित्तियां कोई भी कर्म सफल नहीं हुंदा, भावें परमार्थ दी दुनिया दा होवे, भावें स्वार्थ समाज परिवारिक दुनिया दा होवे। ते गुरु ने पहली लाम विच, पहली परिक्रमा विच, जीवन दे पहले पड़ाव विच तोरन लई एक गल समझाई ते आखन लगे हर पलड़ी ला परवृत्ति कर्म दृढ़ाया, परवृत्ति कर्म दृढ़ाया बलराम जिया।
बाणी ब्रह्मा वेद धर्म दृढ़ो। लो हुण मसला यह भी आ गया, धर्म दृढ़ो कितों? मनुख अनेकां लोग ऐसे ने जिहड़े धर्मी बनना चाहते, आ जिहड़े वख वख भेखधारियां दे दरवाजियां ते फिरदे ने वह भी धर्म ला पाउण लई जांदे ने, जिहड़े अनेकां थावां ते जोत ते दीवे पर जगांदे ने वह भी अपने आप नूं धर्मी ही आखदे ने, धर्म की खातर ही जांदे ने। पिछले दिहाड़े विच इक लफ़ज़ आए सन के यानी बाली क्या करे जा धनकंत ना भावे करण पला करे बतेरे। बड़िया कोशिशां कर रही है, पाठ पढ़े हो और वेद बिचारे हो, निवल भयंगम साधे पंजना से संग ना छुटके हो, अदख अहम बुद्ध बाते प्यारे इन विद मिलन ना जाई मैं किए कर्म अनेका। परमार्थ दी दुनिया विच भी कई लोग जीवन जीवंदे चलदे दौड़दे जांदे सफल नहीं होंदे, क्योंकि उन्हां नूं पता नहीं हुंदा कि धर्म मिलना कित्थों है। झंडा थले दीवे जगाण नाल धर्म थोड़ो मिल जाना है, पिपल नूं गाने बनन नाल कोई धर्म थोड़ो मिल जाना है, पावियां नूं मुठियां भरन नाल कोई धर्म थोड़ो मिल जाना है। गुरु कहण लगे ओ भलिया, जे अपने कर्म नूं धर्म की तरतीब देना चाहना ताकि तेरा कर्म सफल हो जाए, तेनू मंजिल मिल सके। कहन लगे उनका एको तरीका है कि बाणी ब्रह्मा वेद, होर कोई वेद नहीं, बाणी ही एक ऐसा वेद है होएगा किसी लिए ब्रह्मा का वेद। कहन लगे साडे लिए तो ब्रह्म वेद बाणी है, इथों आके धर्म पूछ की है। बाणी ब्रह्मा वेद धर्म दृढ़ो, धर्म दृढ़ो। कहन लगे जिस दिन तू बाणी तो धर्म सीख के कर्मां नाल रूप देवेगा उस दिन तेरे कर्मां विच्चों पाप नस जाणगे। लो आ फर्क है, विकर्मां विच जदों मनुख कर्म करदा है उदों पाप पैदा हुंदा है। संचय दर्ब दे दुख लोग, पाप ते पुण दी सार नहीं जाणदा। मैं एक बार कीती सी केड़ी अजीब घटना वापरी, मेरे रब ने जीव नूं भेजन लग्या दो बैल दे दिते, बाणी विच गुरु ने आखिया पाप पुन दोए बैल बिसाहे, पाप ते पुन दो बैल दे दिते, पवन पूंजी प्रगासे हो स्वासां दी पूंजी दे दिती, लै लै जा गड्डी चला। मैं अर्ज कीती सी इस शब्द के विस्तार में चला जावा, अर्ज की सी केड़ी अजीब घटना वापरी, संसार के लोग ऐसे सन जिन्हां विच्चों किसी ने पाप का बैल जोड़ लिया तो जीवन की गड्डी तोरी गई, किसी ने पुन का बैल जोड़ लिया तो जीवन की गड्डी तोरी गई। तो मैं आख्या केड़ी अजीब घटना है, कई लोग ऐसे भी सन जिन्हां ने पाप तो पुन के दोनों ही बैल जोड़ लिया। सवेरे उठ के जपजी साहब का पाठ पाठ भी कर लेना, सारे दिन झूठ भी बोली जाना, दोनों ही बैल जुड़ी रही जीवन में, अमृत भी छक लेना रात को शराब भी पी लेनी, दोनों ही बैल जुड़े हुए। पापा की कमाई इकट्ठी करनी, किसी का हक मार के झूठ फरेब की करप्शन की कमाई इकट्ठी करनी है, तो अखंड पाठ की लड़ी भी चला देनी, दोनों ही बैल जुड़ लेनी। बाबा कबीर ने इस शब्द की आखिरी लाइन अंदर बड़ी खूबसूरत गल आखी, कहन लगे जिहड़ी अब घट घाटी राम खीश ना, जो उत्थे मुड़न लगा ना उदों एक बैल ने जवाब दे दिता, उन्हें आख्या मैं इधर नहीं जा सकता, घाटी चढ़त बैल एक थाका, उन्हें आख्या मैं ये जिहड़ी अब घट घाटी राम की है ना मैं इधर नहीं जा सकता, उत्थे पाप का बैल जांदा ही नहीं, इसलिए तेनू पाप ते पुन दी पछाण होवे। इसलिए गुरु ने आख दिता, कहन लगे सती पहरी सत भला बहिए पड़िया पास ओथे पाप पुन विचारिए
ओथे पाप पुन विचारिए कूड़े घटे रास। लगे ओ पाप पुन दी विचार गुरमत विच्चों होनी है, इसलिए एक ख्याल करी बाणी ही साडे लई सब तो ब्रह्म वेद है। कर्म नाल धर्म जोड़न लई, कर्म नू धर्म दी तरतीब देने लई श्री गुरु ग्रंथ साहिब दी बाणी कोलों अगवाई लै, फिर की होवेगा तेरे जीवन दे कर्म विच्चों पाप नस जाणगे, पाप चले जाणगे, कर्म सुकिरत बन जाएगा, कर्म सुकर्म बन जाएगा। गुरु कहंदे ने बाणी ब्रह्मा वेद धर्म दिलो पाप तजाया बलराम जिया, पाप तजाया बलराम जिया धर्म दिलो हर नाम दिया। कह लगे गुरु ने दो चीजा इकट्ठिया, बाणी ने दो चीजा इकट्ठिया कर दिया, ओ सन धर्म दृढ़ो हर नाम दिया। धर्म दृढ़न का मतलब है कर्मा नू सुकिरत विच लियाना, क्योंकि मैं पहले अर्ज की है कि धर्म का काम है कर्मा नू तरतीब देनी, ज्ञान खंड विच ले जाना। इसलिए गुरु ने आखते धर्म खंड का एहो धर्म ज्ञान खंड का आखो कर्म। इथे कर्म ने धर्म के अधीन हो जाना, कोई काम ऐसा ना करा जो मेरा गुरु नूं चंगा ना लगे। सतगुर के आखे सो कार कमावन सो जप कमावन, गुरसिखां की काल सच्चा थाए पावे, वो आपे कुछ भी नहीं करते। सो सिख सखा बंदप है भाई जो गुर के भाने विच आवे, अपने भाने जो चले भाई बिछड़ चोटा खावे। उन्हां दे जीवन दा हर कर्म बोलना चलना रहना बहना खाना सब कुछ गुरु दे हुक्मां विच हो जांदा है, ते गुरु करदा है धर्म दड़ाउण दा काम, वो कर्म नाल धर्म जोड़ दिंदा है। इसलिए हुण जो कुछ भी सिख कर रहा हुंदा है ना, वो धर्म बन जांदा, उनका कर्म धर्म हो जाए। गुरु कहते उनके पाप नस जाते ने, धर्म दृढ़ो हर नाम ते आवो। कह लगे दो चीजा इकट्ठिया करनिया ने, सर्वधर्म में श्रेष्ठ धर्म केड़ा है, हर को नाम जप नाल की है निर्मल कर्म। जो कर्मा नाल धर्म जुड़ेगा वो कर्म निर्मल हो जाएगा। सो किस कर जित मैल ना लगे, जदों कर्म नाल गुरु का बख्शिया होया अगवाई रूप धर्म जुड़ेगा वह कर्म हो जाएगा निर्मल, ते जदों सिमरन करेगा दो चीज़ा इकट्ठिया होनगियां श्रेष्ठ धर्म बन जाएगा। सर्वधर्म में श्रेष्ठ धर्म हर को नाम जप निर्मल कर्म। ते गुरु ने यह गल बाणी में आखी कहन लगे धर्म दिरो हर नाम ध्याओ, धर्म दृढ़ो हर नाम ध्यावो, सिमरत नाम दृढ़ाया। नाम दा सिमरन गुरु ने दृढ़ करा दिता, सतगुर गुर पूरा आराधो। इसलिए भलियो सतगुरु पूरे गुरु की आराधना करो, उन्हों चित विच वसा के रखो, अपना जीवन का कोई कदम उनके द्वाले तो दूर ना जाए, इसे का नाम परिक्रमा है, क्योंकि उनकी रहमत नाल तो सारे पाप नाश होए ने, उनकी रहमत नाल तो तेरे कर्म धर्म बने ने, उनकी रहमत नाल ही तो अंदरों कलेश खत्म होए ने। कहन लगे एक ख्याल करी सतगुर गुर पूरा आराधो, सब किल विख पाप गवाया, जिन्हें तेरे किल विख पाप तेनू रहन सहन दे के तेरे कर्मा नू तरतीब दे के खत्म कर दते। जिन्हों चंगा बोलना आ जाए, जिन्हों चंगा रहना आ जाए, जिन्हों चंगा वर्ताओ आ जाए, भावें वो भगत होवे रब दे राह ते तुरन वाला, ते भावें परिवारक तौर ते बच्ची होवे, उसे दा जीवन सफल हो जाता, कलेश खत्म हो जाते। गुरु ने यह गल बाणी में आखी सतगुर गुर पूरा
सतगुर गुर पूरा अरादो सब किल विख पाप गवा सब किल विख पाप गवा सहज आनंद हो बड़ू भागी सहज आनंदी पहली अवस्था पहला पदार्थ वड़े भागा नाल संपूर्ण होया ते कहन लगे उन्दी सहज आनंद दी इस पड़ा दे इस सफर दी सफलता दी निशानी की सी पहली निशानी सी के सिख नू हरी दा नाम मिठा लगन लग पिया जिन्दो करम गुरु दे हुक्म विच करेगा सब तो पहला इनू नाम मिठा मने लगा बाणी भी तक है मीठे हर गुण गाओ जिंदू तू मीठे हर गुण गाओ सच्चे सेती रत्या मिले निथावें थाओ होर साध सब फीकया फीके हर के नाम बिन साध अवर साध चख सगले देखे मन हर रस सब ते मीठा जियो कहन लगे ए अवस्था पहले पड़ाव च बनती है जिस दिन तू अपने जीवन दे कर्म गुरु दे दित्ते हुए उपदेश दे नाल सांझे कर लेना उस धर्म दे अनुकूल कर देना गुरु कहिंदे ने सब तो पहला जिहड़ी तैनूं अवस्था मिलदी ओ ए कि तैनूं नाम मिठा लगन लग पैंदा है सहज आनंद हो वड़ भागी मन हर हर मीठा लाया मन हर हर मीठा लाया जन कहे नान लाओ पहली कह लगे ए है पहली परिक्रमा पहला पेड़ा मानो जीवन दे मंजिल दा सहज अवस्था दा परम पद तक पहुंचन दा पहला पेड़ा गुरु कहन लगे जन कहे नानक लाओ पहली आरंभ काज रचाया मानो इस काज दा इस सफर दा आरंभ हो गया जन कहे नानक लाओ पहली आरंभ काज रचाया आरंभ काज रचाया हर पहले लीला हर पहले लीला हर पहले लीला परविरति कर्म दिरड़ाया परविरति कर्म दिरड़ा बलराम जियो हर पहले डीला हर पहले डीला हर पहले डीला हर पहले डीला कर्म तो शुरू किया ने ते ले जाना ने सहज विच सहज परम पद है इसलिए चौथड़ी लाम की है मन सहज भया दरम्यान दा सारा सफर
ਸਤਿਗੁਰੂ ਨੇ ਸਮਝਾਉਣਾ, ਇਹਨੇ ਸਫ਼ਰ ਦੇ ਗਿਆਨ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਪਰਮਾਰਥ ਦੇ ਪਰਮ ਪਦ ਤੱਕ ਵੀ ਪਹੁੰਚਾਉਣਾ, ਉਹ ਰਾਹ ਵੀ ਦੱਸਣਾ ਅਤੇ ਪਰਿਵਾਰਕ ਤੌਰ 'ਤੇ ਸੁੱਖਾਂ ਦਾ ਸਮਾਨ ਵੀ ਦੇਣਾ ਹੈ। ਜੇ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਹੀ ਗੁਣਾਂ ਨੂੰ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਕਰ ਲਈਏ, ਪਰਿਵਾਰ ਆਨੰਦ ਕਾਰਜ ਹੋ ਜਾਣਗੇ। ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਹੀ ਸਾਧਨਾਂ ਨੂੰ, ਇਸੇ ਅਗਵਾਈ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਪਰਮਾਰਥ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਦਾ ਆਧਾਰ ਬਣਾ ਲਈਏ ਤਾਂ ਸਹਿਜ ਅਵਸਥਾ ਬਣ ਜਾਏਗੀ, ਜਿਹੜੀ ਮਿਲਾਪ ਦੀ ਅਵਸਥਾ ਹੈ। ਆਪਾਂ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਅੰਦਰ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਗੁਰੂ ਬਖਸ਼ੇਗਾ ਉਵੇਂ ਸਾਂਝੀ ਕਰਾਂਗੇ। ਫਤਿਹ ਬੁਲਾਓ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ।